गाइस ये है टाटा अविन्या, जो कि 2023 में टाटा ने पहली बार शो करी थी टाटा एक्सपो के अंदर। बट उस टाइम पे इसका ग्राउंड क्लियरेंस और ये काफ़ी छोटे टाइप में बनाई थी। अभी क्या है कि इसको थोड़ा एसयूवी लुक दे दिया है। जैसा कि देख सकते हैं भाई, इसका अभी ग्राउंड क्लियरेंस भी काफ़ी अच्छा दिख रहा है। कम से कम 250 mm तक होगा। और भाई इसके अलॉय भी बहुत ही प्यारे अलॉय व्हील हैं। ये गाड़ी कम्पीट करेगी अगर इंडियन मार्केट में आ गई तो, बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियों को। ये तो भाई पूरा रोल्स रॉयस वाला लुक आगे से दिया गया है। टाटा अविन्या। तो दोस्तों, गाड़ी और मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कमेंट और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।